moments later. Later.
तो आज की छोटी सी वीडियो यहीं तक। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।